Hi, good morning, my dear student. Today we are going to continue your class 12th history, chapter 9, Kings and Chronicles. In this chapter, today we will discuss the topic, the imperial officials. Dear student, the imperial officials, they play a very important role to regulate administration throughout whole Mughal Empire. So they were very important organs in Mughal Empire. We will discuss the types of officials and also discuss about that Mansabdari systems, Mughal nobility. When we will read the Mughal nobility, we will clearly understand the meaning of Mughal Mansabdari systems. So let's start your topic. The topic is the imperial officials, recruitment and rank. The Mughal chronicles, especially the Akbarnama, have the backwardated vision of empire in which agency rates almost slowly with the emperor, while the rest of the kingdom has been portrayed as following his orders. Yet, if we look more closely at the rich information this history provide about the apparatus of the Mughal state, we may be able to understand the way in which the imperial organization was depend on the several different institutions to be able to function effectively. One important pillar of the Mughal state was its corps of officers, also referred to by the historians collectively as the nobility. Dear student, it is the very clear that the corps and their organizations who regulate the administrations collectively, according to historian, they called the Mughal nobility. Here one more thing is very important, that you have to understand what is the meaning of Mughal nobility. जो व्यवस्था है मुगल इतिहास में, विशेषकर जो अकबरनामा ने साम्राज्य की एक ऐसी कल्पना दी जिसमें क्रिया और सत्ता लगभग पूरी तरीके से एकमात्र सेंट्रल सेंट्रलाइज था, बादशाह के अंडर में था, जबकि शेष राज्य को बादशाह के आदेशों का अनुपालन करते हुए प्रदर्शित किया गया था। किंतु मुगल राजतंत्र के बारे में इन इतिहास से प्राप्त समृद्ध जानकारी को हम ध्यान से अगर देखें तो हमें उन तरीकों के बारे में पता चलेगा, वो बहुत सारे विभिन्न तरीके समझ में आएंगे जो हमें इस बात की जानकारी देते हैं, जो हमारा ध्यान इस तरफ आकर्षित करते हैं कि किस तरीके से ये संस्थाएं, ईसाई संगठन प्रभावशाली ढंग से काम कर रही थी, प्रभावशाली ढंग से काम करने में सक्षम बन रही थी। भिन्न भिन्न प्रकार की संस्थाओं पर आधारित एक महत्वपूर्ण स्तंभ और उसके अधिकारियों का जो दल था, उसी को इतिहासकारों ने मुगल नोबिलिटी कहा। इस मुगल नोबिलिटी में वेरियस टाइप ऑफ सब पीपल इन्वॉल्व, द वेरियस एथनिक ग्रुप्स आल्सो इन्वॉल्व इन द मुगल नोबिलिटी। आई हैव ऑलरेडी टीच यू व्हेन आई विल डिस्कस द डिवाइन लाइट, वेयर आई टोल्ड यू दैट द नोबिलिटी अंडर द मुगल्स वॉज ए कंपोजिट वन कंप्राइजिंग the Iranian, Turanians, Afghans, Rajput, Dakkanis, all of whom were given position and awarded purely on the basis of their services and loyalty to the king. We have discussed and we can easily understand the meaning of the nobility. Their loyalty is a very important element for their post. And if you will minutely observe about that Mughal nobility, then this is how the Chandravahan Brahmans described the Mughal nobility in his book, the Chare Chaman, Four Gardens, written during the reign of Shahjahan. The people from many races, Arab, Iranians, Turk, Tajik, Kurd, Tatars, Russians, Abyssinians, and so on, they were part of Mughal nobility. And from many countries,
like Turkey, Egypt, Syria, Iraq, Arabia, Iran, Khurasan, Turan. In fact, different groups and classes of people from all societies have sought refuge in the imperial court, as well as a different groups from India. Men with knowledge and skill, as well as the warriors, for example, the Bukharis and Bakharis, Sayyids of genuine lineage, the Sheikhzadas and noble ancestry, Afghan tribes such as the Lodis, Rohillas, Yusufzai, and the caste of Rajputs, who were to be addressed as a Rana, Raja, Rao, and Rayan. Rathod, Sisodia, Kachwaha, Hara, Gujjar, Chauhan, Panwar, Bhadauria, Solanki, Bundela, Sekhawat, and all of the other Indian tribes such as Ghakkar, Khokkar, Jat, likewise the landowners from the steppes and the mountains from the regions of Karnataka, Bengal, Assam, Udaipur, Srinagar, Kumayun, Tibet, and Kistwar, and so on. Whole tribes and groups of them have been privileges to kiss the threshold of the imperial court. It means here, if you will see, then there are the various ethnic groups, various type of peoples, various type of tribal peoples, Turk, it means the different communities, Islam, different communities, Rajput, they were also part of Mughal nobility. ये सभी लोग मुगल नोबिलिटी के पार्ट थे. जब कहता है कि चंद्रभान अपने बुक चारे चमन में इन बातों का उल्लेख करते हुए कहते हैं कि इतने सारे लोगों से ही मुगल नोबिलिटी बनी थी, और मुगल नोबिलिटी एक चीज बेस थी, अपनी लॉयल्टी पे, उनकी अपनी स्वामी भक्ति पे, अपनी कैपेसिटी, कैपेबिलिटी और स्किल, पर्सनैलिटी पे. दिस नोबिलिटी वॉज रिक्रूटेड फ्रॉम द डाइवर्स एथनिक एंड रिलीजियस ग्रुप्स. दिस इंश्योर्ड that no faction was large enough to challenge the authority of the state. The officer groups of the Mughals was described as the bucket of flower, Guldasta, held together by loyalty to the emperor. In Akbar's imperial services, Turanian and Iranian nobles were present from the earliest phase of the carving out the political dominion. Many had accompanied Humayun, other migrated later to the Mughal court. It is very clear information given by author. वो कहते author के का जो अभिजात वर्ग था, elite class था, इसमें बहुत सारे ethnic groups के लोग, religious groups के लोग सम्मिलित थे. इसमें ये निश्चित था, ये एकदम निश्चित हो जाता था कि कोई भी दल इतना बड़ा न हो राज्य की सत्ता को चुनौती दे सके, राज्य की संप्रभुता के अगेंस्ट कार्यवाही कर सके. किसी को भी इतना मजबूत और शक्तिशाली होने नहीं दिया जाता था. इट मीन मुगल नोबिलिटी का कोई भी सेक्शन इतना पावरफुल नहीं हो सकता था, या नहीं होने दिया जाता था कि वो स्टेट के अगेंस्ट कोई काम कर सके, या स्टेट के अगेंस्ट रिवोल्ट करने के लिए सक्षम हो जाए, इतना पावर उन्हें नहीं दी जाती थी. इस बात का ध्यान रखा जाता था. मुगलों के अधिकारी वर्ग को एक गुलदस्ते के रूप में वर्णित किया जाता था, जो वफादारी से बादशाह से जुड़े हुए थे. साम्राज्य के निर्माण में आरंभिक चरण में ही जो तुरानी, ईरानी, जो अभिजात अकबर की शाही सेवा में उपस्थित थे, इनसे भी कुछ हुमायूं के साथ जो भारत चले आए थे और कुछ बाद में मुगल दरबार में आए थे, इन लोगों को भी मुगल नोबिलिटी का एक पार्ट माना गया, मुगल नोबिलिटी के अंदर रखा गया. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन अबाउट द चार चमन, the book were wrote by the Chandrabhan Brahmins, who explained the group of the nobility, Mughalon ki nobility ke baare mein chaare chaman ne ekdam detail kiya hai. Usne kai saare naam liye. He counted the various names, he counted the various ethnic groups, he counted the tribal groups also,
who play very important role the Mughal nobility. And their what? Their services based upon their loyalty and their किसी पे उनकी योग्यता एबिलिटी के आधार पे वो वहां पे सेटल्ड होते थे, मुगल नोबिलिटी में अपना मजबूत स्थान प्राप्त करते थे। इन्हें क्या कहा गया? इन्हें गुलदस्ता कहा गया। मुगल स्वाज डिस्क्राइब्ड एज ए व्हाट द बकेट ऑफ फ्लावर्स, गुलदस्ता हेल्ड टुगेदर बाय लॉयल्टी टू द एम्परर, दैट इज द मुगल नोबिलिटी। टू रूलिंग ग्रुप्स ऑफ इंडियन ओरिजिन एंटर्ड द इंपीरियल सर्विसेज फ्रॉम 1516 ऑनवर्ड्स, द राजपूत एंड द इंडियन मुस्लिम शेख ज्यादा। द फर्स्ट टू ज्वाइन वॉज राजपूत चीफ राजा भारमल कछवाहा ऑफ अंबेर, टू हूज डॉटर अकबर गॉट मैरिड, मेंबर्स ऑफ हिंदू कास्ट इंक्लूडिंग टूवर्ड्स द एजुकेशन एंड अकाउंटेंसी वर ऑल्सो प्रमोटेड। अ फेमस एग्जाम्पल बींग अकबर फिनांस मिनिस्टर राजा टोडरमल हु बिलोंग टू द खत्री कास्ट। कहता है कि ये जो व्यवस्था हुई 1560 के आगे, जो भारतीय मूल के दो शासकीय वर्ग जो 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 पावरफुल ग्रुप थे इंडियंस, राजपूत एंड शेखजादा, शेखजादा इट मीन इंडियन मुस्लिम, दे वॉट दे इंटरेक्टेड विद द मुगल नोबिलिटी, उनसे इंटरेक्ट हुए, उनसे वो जुड़े, दे बिकम द पार्ट ऑफ द मुगल नोबिलिटी ड्यूरिंग 1560 के बाद, जब राजा भारमल जो कछवाहा राजपूत थे जिन्होंने अपनी पुत्री की शादी अकबर से की, और यहां से एक व्यवस्था शुरू हुई राजपूतों का, मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित हुए और एक रिलेशन स्थापित हुआ, मैत्री संबंध स्थापित हुए। राजपूत जो मुखिया थे कछवाहा, उनकी पुत्री अकबर का विवाह, फिर शिक्षा और जो अकाउंटेंसी की ओर जो झुकाव वाले हिंदू जातियां थी, ये भी क्या हुए, प्रमोशन पाए, पदोन्नति पाए मुगल के कोर्ट में। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण है राजा टोडरमल, जो फिनांस मिनिस्टर थे अकबर के कोर्ट में, टोडरमल के द्वारा की गई आईने दहसाला रेवेन्यू सिस्टम, व्हेन वी विल रीड रेवेन्यू सिस्टम वी विल डिस्कस अबाउट द कंट्रीब्यूशन ऑफ टोडरमल इन द मुगल एम्पायर, वी विल डिस्कस देयर दैट व्हाट इज व्हाट वाज आईने दहसाला एंड व्हाट वाज द रिफॉर्म इन द लैंड रेवेन्यू सिस्टम बाय टोडरमल। दैट्स व्हाई टोडरमल अपॉइंटेड एज ए फिनांस मिनिस्टर इन द मुगल कोर्ट। मुगल कोर्ट ये इंटरेक्शंस पड़े, ये मुगल नोबिलिटी के पार्ट बने। और फिर जहांगीर के शासन में ईरानियों को भी उच्च पद मिले। जहांगीर ने राजनीतिक रूप से प्रभावशाली जो रानी नूरजहां थी 1645, वो भी ईरानी थी। औरंगजेब ने राजपूतों को ऊंचे पदों पर नियुक्त किया, फिर भी शासन में अधिकारियों के समूह में मराठों की अच्छी खासी संख्या में औरंगजेब के समय आ चुके थे। वी हैव डिस्कस द टाइटल्स एंड गिफ्ट, वेयर आई हैव टॉट यू द गिफ्ट द टाइटल्स मिर्जा राजा जय सिंह एंड जसवंत सिंह, द टाइटल वॉज मिर्जा राजा गिवन बाई औरंगजेब। इट मीन ड्यूरिंग औरंगजेब रेन द ह्यूज अमाउंट ऑफ द अदर नॉन मुस्लिम कम्युनिटी इंटरेक्ट विद मुगल नोबिलिटीज, बड़ी संख्या में ये लोग भी उससे कनेक्ट हुए, इंटरेक्ट हुए। सभी जो सरकारी अधिकारियों के दर्जे और पदों पर दो तरह के संख्या विषयक ओहदे होते थे, दो तरीके के लोग थे। इट मीन ऑल होल्डर्स गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हेल्ड रैंक मनसब कंप्राइजिंग टू द न्यूमेरिकल डेजिग्नेशन जात विच वॉज एन इंडिकेटर ऑफ पोजिशन इन द इंपीरियल हायरकी एंड द सैलरी ऑफ द ऑफिशियल मनसबदार, द सवार सेकेंड विच इंडिकेट द नंबर ऑफ द हॉर्समैन ही वॉज रिक्वायर्ड टू मेंटेन इन सर्विसेस इन द 17th सेंचुरी, मनसबदार ऑफ 1000 जात एवं रैंक्ड एज ए नोबल उमरा विच इज द प्लूरल एज ए अमीर। इट मीन्स हियर द लिटिल बिट इंफॉर्मेशन गिवन अबाउट द मनसबदार्स एंड देयर कंडीशंस इन मुगल नोबिलिटी। कह रहा सभी अधिकारी जो दर्जे थे उनको दो तरीके के उनको पोस्ट मिले थे, हायरकीज प्राप्त थी। एक जात शाही पदानुक्रम था, एक रॉयल हायरकी थी जिसमें जो मनसबदार्स थे उनके पद और वेतन का सूचक था ये जात। सवार
यह सूचित करता था कि उसकी सेवा में कितने घुड़सवार रखना अपेक्षित है। 17वीं सेंचुरी में 1000 से ऊपर के जात वाले मनसबदार अभिजात जो एलिट्स थे उनको उमरा या अमीर कहा गया। सैन्य अभियानों में ये एलिट्स क्लास के लोग अपनी सेनाओं के साथ भाग लेते थे और प्रांतों में साम्राज्य के अधिकारियों के रूप में भी कार्य करते थे। प्रत्येक सैन्य कमांडर घुड़सवारों की भर्ती करता था, उनके हथियारों आदि से लैस करता था, उन्हें प्रशिक्षण देता था। घुड़सवारी फौज मुगल फौज अपरिहार्य अंग के रूप में मनसबदारी व्यवस्था को अडॉप्ट कर रही थी। ये घुड़सवारी जो सिपाही थे साई निशान में पार्श्वभाग में दागे गए उत्कृष्ट श्रेणी के घोड़े रखते थे। निम्नतम मोहदे जो अधिकारियों को छोड़कर बादशाह और जो उनकी पदवियां थी उनकी नियुक्तियां बदलाव पुनरीक्षण ये सब मुगल इंपर के हाथ में नहीं था, वो उनको ट्रांसफर करता रहता था टाइम टू टाइम। मनसब प्रथा की शुरुआत करने वाले अकबर ने अपने अभिजात वर्ग के कुछ लोगों को अपना मुरीद की तरह मानते हुए उनके साथ आध्यात्मिक रिश्ते भी कायम किए, स्पिरिचुअल रिलेशन भी बनाए। इफ यू विल सी द मनसबदार सिस्टम्स आल्सो एस्टेब्लिश्ड द स्पिरिचुअल रिलेशनशिप विच सेलेक्ट बॉन्ड विद द नोबिलिटी बाय द ड्रेसिंग देम एज हिज डिसाइपल्स मुरीद। द नोबल्स दे पार्टिसिपेटेड इन मिलिट्री कैंपेन विद देयर आर्मीज एंड आल्सो सर्व एज ऑफिसर ऑफ द एम्पायर इन द प्रोविंसेस। ईच मिलिट्री कमांडर्स रिक्रूटेड द इक्विप्ड एंड ट्रेन्ड द मेन स्ट्राइकिंग आर्म द मुगल आर्मी द कैवलरी द ट्रूपर्स द मेंटेन्ड द सुपीरियर हॉर्सेस ब्रांडेड ऑन द फ्लैंक बाय द इंपीरियल मार्क दाग। द इंपरर पर्सनली रिव्यूड चेंज इन मार्क टाइटल्स एंड ऑफिशियल पोस्टिंग फॉर ऑल एक्सेप्ट द लोअर रैंक ऑफिसर्स। अकबर हु डिजाइन द मनसबदारी सिस्टम्स आल्सो एस्टेब्लिश द स्पिरिचुअल रिलेशनशिप विद द सेलेक्ट बैंड ऑफ हिज नोबल बाय द ट्रेसिंग देम हिज डिसाइपल्स मुरीद। अकबर ने उनके साथ एक ऐसे स्पिरिचुअल रिलेशन बनाए, आध्यात्मिक संबंध बनाए। फॉर मेंबर ऑफ द नोबिलिटी द इंपीरियल सर्विस वॉज ए वे ऑफ द एक्वायरिंग पावर वेल्थ एंड द हाइएस्ट पॉसिबल द रेपुटेशन। अ पर्सन विशिंग टू ज्वाइन द सर्विस पिटिशंस थ्रू द नोबल हु प्रेजेंटेड अ तजवीज टू द इंपरर इफ द एप्लीकेशन वॉज फाउंड सुटेबल अ मनसब वॉज ग्रांटेड टू हिम द मीर बक्सी इट मीन्स पे मास्टर जनरल स्टूड इन ओपन कोर्ट ऑन द राइट ऑफ द इंपरर एंड प्रेजेंटेड ऑल कैंडिडेट्स फॉर अपॉइंटमेंट और प्रमोशन व्हाइल हिज ऑफिस प्रिपेयर्ड ऑर्डर बेयरिंग हिज सील एंड सिग्नेचर एज वेल एज दोज द इंपरर। देयर वर टू अदर इंपॉर्टेंट मिनिस्टर एट द सेंटर द दीवाने आला। दीवाने आला इट मीन्स प्राइम मिनिस्टर्स फिनांस सॉरी दीवाने आला इट मीन्स फिनांस मिनिस्टर एंड सदर उस सुदूर मिनिस्टर ऑफ ग्रांट्स और मददे मास एंड इन चार्ज द अपॉइंटिंग लोकल जज और काजी द थ्री मिनिस्टर्स बट वर द इंडिपेंडेंटली ऑफ ईच अदर अकबर विद दीज ऑफ अदर एडवाइज सेव एट एडमिनिस्ट्रेटिव फिजिकल मोनेस्ट्री द इंस्टीट्यूशन ऑफ द एम्पायर। इट मीन्स हियर इन द नोबिलिटी एक्सेप्ट इन द नोबिलिटी देयर वर द अदर ग्रुप्स दे प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन द एडमिनिस्ट्रेशन। वी कैन नॉट से देवर एक्सेप्टेड द मुगल नोबिलिटी ऑल्सो द पार्ट ऑफ द मुगल नोबिलिटी। वो मुगल नोबिलिटी के ही पार्ट थे, उसमें जो महत्वपूर्ण था दीवाने आला फिनांस मिनिस्टर सदर सुदूर धार्मिक मामलों का प्रधान जो मध्य मास की जमीन को देता था इन लोगों ने। इसके अलावा मीर बक्सी जो पेमेंट मिनिस्टर था जिसके सिग्नेचर होते थे सरखत पे, सरखत नामक पत्र जारी करता था जिससे सारे जो सोल्जर थे सिपाही थे उनके वेतन सरखत के पत्र जारी होने के बाद ही मिलते थे, तो इनका भी योगदान था एडमिनिस्ट्रेशन में। सदर सुदूर इसको काजी के रूप में जानते हैं जो मध्य मास या नगर का, जो धार्मिक
वक्त पे जमीनों को देने के लिए इंप्रर को सजेस्ट करता था, और इंप्रर को सजेस्ट करने के साथ साथ ये धार्मिक मामलों का प्रधान भी था। न्याय विभाग भी इसके हाथ में थे और इस तरीके से एक पूरी व्यवस्था थी। अकबर विद दीज एंड अदर एडवाइज सेव द एडमिनिस्ट्रेटिव फिजिकल एंड मोनेस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन ऑफ द एम्पायर, और इस तरीके से अकबर के पूरे साम्राज्य की विशेषता होती है। इस अगर देखें तो अभिजात वर्ग में सदस्यों के लिए जो शाही सेवा शक्ति धन उच्चतम प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए एक जरिया थी, सेवा में जाने के इच्छुक व्यक्ति अभिजात के जरिए या क्या देता, एक एप्लीकेशन देता था जो बादशाह के सामने तजवीज प्रस्तुत करता था। अगर एप्लीकेशन एक सुयोग्य माना जाता था तो मनसब उसे प्रदान कर दिया जाता था। मीर बख्शी जो उच्चतम वेतनदाता था खुले दरबार में बादशाह के दाएं ओर खड़ा होता था, राइट साइड खड़ा होता था। वह नियुक्ति और पदोन्नति के सभी उम्मीदवारों को प्रस्तुत करता था जिनका अपॉइंटमेंट होना है और जिनको प्रमोशन देना है, उनके नाम वो वहां पे लेता था। और फिर केंद्र में जो फिर उसके बाद नाम लेने के बाद जिनको प्रमोट करना होता था इंप्रर उसको प्रमोट करता था। और जबकि उसका कार्यालय जो था, मीर बख्शी का जो कार्यालय था, उसकी मुहर व हस्ताक्षर के साथ साथ बादशाह की मुहर व हस्ताक्षर वाले आदेश तैयार करता था। केंद्र में दो और महत्वपूर्ण मंत्री थे, दीवाने आला जिसे वित्त मंत्री कहते थे, फिनांस मिनिस्टर कहते थे, और सद्रोह सुदूर मदद मास या अनुदान का मंत्री था जो स्थानीय न्यायाधीश अथवा काजियों की नियुक्ति भी करता था। ये तीनों मंत्री कभी कभी इकट्ठे एक सलाहकार के निकाय के रूप में काम करते थे और एक दूसरे से स्वतंत्र होते थे, सेपरेट होते थे, फ्री होते थे। हियर वन स्टेटमेंट आई गिव विथ यू, क्या मैंने कहा काजी जो सद्रु सुदूर था वो काजियों की नियुक्ति करता था। यहां पे कहने का सेंस ये है कि काजी की ही सलाह पे शासक के द्वारा इन सद्रु सुदूर के सलाह पे इन काजियों की नियुक्ति सरकार करती थी। सूबे में सद्रु सुदूर काजियों के अपॉइंट करता था। इस तरीके से पूरी व्यवस्था रन करती थी। ये तीनों एक बांड के रूप में काम करते थे और एडमिनिस्ट्रेशन को आगे बढ़ाते थे। अकबर ने इन सलाहकारों के साथ मिलकर साम्राज्य के प्रशासनिक, राजकोषीय, फिजिकल और मौद्रिक संस्थाओं को आकार प्रदान किया। दरबार में नियुक्त तैनाती रकाब अभिजातों का एक ऐसा सुरक्षित दल था जिसमें किसी भी प्रांत में सैन्य अभियान में प्रतिनियुक्त किया जा सकता था। वे प्रतिदिन दो बार सुबह और शाम को सार्वजनिक सभा भवन में बादशाह के प्रति आत्मनिवेदन करने के लिए कर्तव्य से बंधे थे। दिन रात बादशाह और उसके घरानों की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी वही उठाते थे, तैनाती रकाब। इट मीन्स नोबल स्टेशन एड ए तैनाती रकाब वर वॉट रिजर्व फोर्स टू बी डेप्यूटेड टू द प्रोविंसेस और मिलिट्री कैंपेन। दे वर ड्यूटी बाउंड टू अपीयर ट्वाइस डेली मॉर्निंग एंड इवनिंग टू एक्सप्रेस सबमिशन टू द इम्परर इन द पब्लिक ऑडियंस हॉल। दे शेयर्ड द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर गार्डिंग एंड इम्परर एंड हिज हाउसहोल्ड्स राउंड द क्लॉक। 24 घंटे वो उनकी सुरक्षा में लगे रहते थे। तो तैनाती रकाब जो उनकी क्या थी, तैनाती रकाब ये उनकी रिजर्व फोर्स थी जो उनकी सुरक्षा में लगी रहती थी। हियर वी कैन डिस्कस अबाउट दैट होल इंपीरियल ऑफिशियल्स। हमने पूरी काउंटिंग कर ली। वी हैव डिस्कस हियर अबाउट द मुगल नोबिलिटी एंड हु वॉज द पार्ट ऑफ द मुगल नोबिलिटी, कौन कौन लोग थे, हु वॉज द पार्ट ऑफ मुगल नोबिलिटी, कौन कौन था और कौन कौन थे, मतलब इट मीन्स आप प्लूरल में लीजिए, हु वॉज पार्ट इन मुगल नोबिलिटी। हियर वी डिस्कस दैट द वेरियस टाइप ऑफ एथनिक ग्रुप्स, ट्राइबल पीपुल्स, हिंदू, इंडियन मुस्लिम से ज्यादा, एंड मराठे, एंड देर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ ग्रुप्स दे वर पार्ट ऑफ द मुगल नोबिलिटी। एक्सेप्ट इट वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट दैट द मिनिस्टर्स ऑफ द मुगल इम्परर। वी डिस्कस अबाउट द वकील एंड वजीर, वी डिस्कस्ड द मीर बख्शी, वी डिस्कस हियर अबाउट दीवाने आला फिनांस मिनिस्टर, एंड वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट सद्रोह सुदूर। दे आर द फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट पिलर ऑफ वजारत, वजारत दैट वॉज कंट्रोल्ड बाई वजीर और वकील। फिर ये चारों, फिर इसमें जो तीन फिनांस मिनिस्टर्स,
सदरोज सुदूर एंड मीरबख्शी एक बांड के रूप में काम करते थे और बांड के रूप में ये सभी एक दूसरे से अलग होकर के भी एक साथ काम करके राज्य की सत्ता को आगे बढ़ाने का काम करते थे. तो हियर वी डिस्कस अबाउट द होल थिंग्स, द होल स्ट्रक्चर ऑफ द मुगल एडमिनिस्ट्रेशन, दैट मुगल एडमिनिस्ट्रेशन रेगुलेट प्रॉपरली विद द हेल्प ऑफ देम, उनकी मदद से, उनकी सलाह से ये रेगुलेट करता था, आगे चलता था. हम लोगों ने बात की कि किस तरीके से मुगल कोर्ट में कई सारे एथनिक ग्रुप्स थे. When we discuss about that, the condition of the Mughal Empire, Mughal religious condition, when we will discuss about the religious policy of Akbar, I taught you there that the various type of ethnic groups, the composition of the various ethnic groups in the Mughal Empire. If Akbar was not foresighted, if he not take it seriously, that how can he reunite their state? Even he was aware of that कि अगर किसी की ambition satisfied नहीं हुए तो it may be possible that our empire cannot be stable during long time. So I established a new type of system, that was the Mansabdari, that was the Mughal nobility. Mansabdari system was launched by Akbar during when the 11th year of his reign. अपने शासनकाल के 11वें वर्ष में अकबर ने इस व्यवस्था को शुरू की और फिर इस व्यवस्था को कंटिन्यूस उसने रन किया. मनसबदारी के बाद मनसबदारी सिस्टम के कुछ रूल्स थे. इट वॉज टेकन बाय अब्बास सईद रिवोल्यूशंस, यू हैव रीड इन क्लास 11th हिस्ट्री द चैप्टर सेंट्रल इस्लामिक लैंड वेयर वी डिस्कस अबाउट द अब्बास सईद रिवोल्यूशंस. द मनसबदारी सिस्टम टेकन बाय अब्बास सईद from Southeast Asia. The Mansabdari system based on decimal methods. Mansabdari system was the base of military organization. It played a very key role in Mughal Empire. Mughal nobility play very key, very important role in the Mughal Empire. The military organization based on that system. We will discuss on that Mansabdari system. And you can easily understand that the differences, what is the meaning of Mansab, what is Mansabdari systems, and how can he protect the Mughal Empire, and what was the role in the Mughal administration. Kya inka Mughal administration role tha, ye Mughal Empire ke liye kaise mahatvapurna the, in cheezon pe hum baat karenge next video mein, apne next class mein. Lekin yahan pe ek cheez clear hai. It is very clear cut instruction here that the Mughal nobility, that is the richest community, that is the richest nobility in India during 17th to 18th century, 16th to 18th century, if you will say, then it would be better. ये अच्छा होगा कि हम 200 सालों का काल लें. Especially that period, Akbar, Jahangir, Shahjahan, and Aurangzeb. The four most powerful emperor, they implemented that rule properly on their whole empire. And after Aurangzeb, we have seen the Mansabdari system what going to day by day in his very worst condition. And that's result, Mughal Empire going to be where? Decline ki aur wo move kar gaya. Post-ruler kings and their conditions. This is not in your syllabus, but here I inform you, after the Aurangzeb, the condition that was very worst. The local kings, the Mansabdars, who are most powerful, they become most powerful and they treated himself as a king. Like Saadat Khan established the free state, Abad. Chinkilij Khan, Nizamul Mulk, Chinkilij Khan, who established a new state in Hyderabad. Aliwardi Khan in Bengal. And such type of other local Mansabdar, they established new states. Mansabdari system, that was the, in last we can say that this Mansabdari system was the reason of the decline of the Mughal Empire. In the Aurangzeb periods, there was no land to distribute as a Mansab. Mansabon ko jameen dene ke liye Aurangzeb ke samay tak koi jameen hi nahi bachi thi. Khalsa ka jameen lekar ke Mansabdari vyavastha mein implement ki jane laga. So that is the very important things, the crisis of the land
It was faced during the Aurangzeb period. That's why Aurangzeb was in troubled conditions. और ये सारी conditions, these are all conditions. क्या की establish a path to decline, मुगलों के decline का एक कारण बनी. आज के लिए इतना ही, next video में फिर बात करेंगे इसके बाद मंसबदारी system के and last topic beyond the central provinces administrations. Okay, goodbye and take care. Hi, good morning, my dear student. Today we are going to start chapter 9, class 12 history, Kings and Chronicles. And in this chapter, today we will discuss the topic, the imperial officials and administrations. In my last video, we have also discussed about the imperial officials. Today we will focus on the key words like the person who play very important role in the Mughal administrations. What do you mean by Mansabdar? Who are the officials, their post that have very important in the Mughal administration? The cabinet ministers also, the minister of the Mughal emperor, and their work also will be discussed today. इन बातों पे बात करेंगे हम. हम उन चीजों पे देखेंगे आज कि मनसब क्या थे, इंपीरियल ऑफिसर्स में मनसबदारों की पोजीशन कैसी थी, और ये एडमिनिस्ट्रेशन में कौन कौन से मंत्रियों का महत्वपूर्ण योगदान था. व्हाट आर द कंट्रीब्यूशन ऑफ द मिनिस्टर्स इन द एडमिनिस्ट्रेशन, वी विल डिस्कस. कौन कौन से मिनिस्टर्स बहुत महत्वपूर्ण थे, इन चीजों पर आज हम बात करेंगे आज के इस क्लास में. सो लेट्स स्टार्ट दैट मनसब, मनसबदारी सिस्टम. द टॉपिक द इंपीरियल ऑफिसर्स, इन दिस टॉपिक वी विल डिस्कस द मनसबदारी सिस्टम. मनसबदारी सिस्टम, दैट वॉज द वर्ड मनसब. मनसब, मनसब इज ए पोस्ट. मनसब इज ए पोस्ट दैट वॉज बेस्ड ऑन देयर कैपेबिलिटी, कैपेसिटी. द मुगल नोबल्स इफ इज एबल फॉर दैट, अगर वो इनके लिए योग्य था मनसब बनने के लिए, तो इसके लिए वो मुगल कोर्ट में एप्लीकेशन देता था. मीर बख्शी उस एप्लीकेशन को लेता था, और एप्लीकेशन के बाद उस अगर वो योग्य पाया जाता था उसके उसको मनसबदारी ग्रांट कर दी जाती थी. इफ द एप्लीकेशन वॉज फाउंड द तजवीज टू इम्परर, इफ द एप्लीकेशन वॉज फाउंड सुटेबल, अ मनसब वॉज ग्रांटेड टू हिम. द मीर बख्शी द पीएम मास्टर जनरल स्टूड इन ओपन कोर्ट एंड ही गेव देम दैट राइट. मनसब था, मनसब जो था उनकी योग्यता के आधार पर उनको दी जाती थी. अब यू हैव टू अंडरस्टैंड कब ये स्टार्ट की गई मनसबदारी सिस्टम. अकबर के शासनकाल के 11वें वर्ष ये व्यवस्था शुरू की गई. 1556 प्लस 1567 यहां के आसपास, नियरली 11वें वर्ष यहां पे ये व्यवस्था शुरू की गई. अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था लिया, कहां से लिया, तो कहते हैं अब्बास सईद, साउथ ईस्ट एशिया के अब्बासियों से यह व्यवस्था ली. अब मनसबदारी सिस्टम वाज बेस्ड ऑन द डेसिमल मेथड, एक दार्शनिक प्रणाली पर स्थित थी. मनसबदारी सिस्टम वाज द व्हाट द फाउंडेशन स्टोन ऑफ द मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द मुगल एम्पायर. मुगल एम्पायर का एक बेस था मनसबदार, ये मनसबदारी सिस्टम. मनसबदारी सिस्टम वॉज नॉट ए न्यू सिस्टम. If you will minutely observe about that type of system, you can find it in the Sultanate period, Ekta system. In the Vijayanagar, you have seen the system, the Amar Naika. In 8th century, you have seen the feudalism. And similarly, we have seen here the Mansabdari systems. Mansabdari system, they directly relate with the land, revenue, and administrations. They were giving their services as a central agent in the provinces. Their post was not hereditary. After the death of Mansabdar, their post has finished. The Mansabdari system based on the decimal methods, again I say, ki vyavastha dasmalav pranali pe thi, and it was accepted by the अब्बास सईद साउथ ईस्ट एशिया, एंड देन आफ्टर तैमूर एंड गंगेज खान, चंगेज खान,
and finally it was introduced in the Mughal dynasty, Mughal empire. Akbar was the first king who introduced it in the Indian Mughal dynasty. अपने मुगल राजवंश में पहली बार अकबर ने इस व्यवस्था को अपनाया. इसकी अपनी कुछ व्यवस्थाएं थी. मनसबदार को कैश सैलरी के रूप में पेमेंट दी जाती थी, या तो उन्हें कैश ये सैलरी दी जाती थी. मनसबदारों को सैलरी दो रूप में दी जाती थी,